नमस्कार दोस्तों, ये हमारे पास है हीरो होंडा स्प्लेंडर मोटरसाइकिल। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसमें नहीं है हमारे पास बैटरी, तो बिना बैटरी की इसकी लाइट जलती नहीं, और जलती है बहुत डिम जलती है, और एक्सीडेंट दे तो वो डिम और लो हो जाती है। तो इसमें हम एक देसी जुगाड़ करने चाह रहे हैं। देसी जुगाड़ क्या है, ये हमारे पास एक कैपेसिटर, इसके लिए हम लगाएंगे इसमें। पहले इसकी लाइट दिखाते हैं हम, लाइट कैसे जलती है। इतनी जल रही है दोस्तों। अब इस कैपेसिटर लगाने के बाद फिर दिखाते हैं दोस्तों। इसे भी लगाने के लिए इसमें प्लस माइनस होता है। ये वाला हमारे दिख रहा है माइनस, तो ये माइनस में ही लगेगा। इस पर कोई वो नहीं है, प्लस का चिन्ह नहीं है, तो ये प्लस पे लगेगा। ये बैटरी वाला तार आता है, उसी तार पे ये प्लस वाला लगेगा। माइनस वाला जो अर्थ का होता है, बॉडी अर्थ होती है, तो बॉडी अर्थ पे लगेगा ये दोस्तों। और फिर इसका दिखाते हैं हम किस तरीक़े से लाइट बढ़ी है ना बढ़ी है हमारी। देखो दोस्तों, ये लाइट हमारी जल गई है। जब इतनी एक्सीलेटर पे भी इतनी जल रही थी, और अब ये बढ़ गई हमारी लाइट। और ये हॉर्न भी ना बोल रहा था, हमारा हॉर्न भी बोल गया। इंडिकेटर भी चालू हो गए, ये हमने लगा दिया। सारी चीज़ चालू हो जाती है। बैटरी हमारी ख़राब हो जाए तो इसे आसान तरीक़ा से सेट कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है, खाली इस तरीक़ा से तार लगाना है। ये वाला माइनस है, बॉडी अर्थ है, ये वाला प्लस में, इस हिसाब से वायर करनी है, कुछ नहीं करना। ठीक है दोस्तों, और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करना, कमेंट करना, और वीडियो पे नए हो तो भैया एक सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक है दोस्तों।